तरह से हम भिंडियों को काट लेंगे। साइज में छोटे छोटे से ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए और काटने का वाला थोड़ा सा काट देंगे। घर में हर जगह ये जो मसाला लेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च और नमक, लाल मिर्च और गरम मसाला। बस आजकल एक तरीके से मेरा दिमाग खराब